अमृतसर में व्यापारियों व उद्योगपतियों की हुई मीटिंग। अमृतसर के सिटी सेंटर में बनने जा रही रेड़ी मार्केट का करेंगे विरोध, कहा मरवाह ने। आज श्रोमणी अकाली दल व्यापारी उद्योग सेल के वाइस प्रेसिडेंट राजेंद्र सिंह मरवाह की ओर से अमृतसर में व्यापारिक वर्ग के लोगों के साथ मीटिंग की गई और उनकी मुश्किलों को सुना गया। वहीं पत्रकारों से बात करते उन्होंने बताया कि इस मीटिंग में व्यापारियों व उद्योगपतियों को आ रही मुश्किलों के बारे में विचार विमर्श किया गया, जिस बारे में वह श्रोमणी अकाली दल के पंजाब प्रधान सुखबीर सिंह बादल से भी बात करेंगे। उन्होंने बताया कि उनके पास एक अहम मुद्दा आया है कि बस स्टैंड के नजदीक बने सिटी सेंटर के फ्रंट पर अमृतसर नगर निगम की ओर से 30 फुट की रेडी मार्केट बनाई जा रही है, जिससे कि व्यापारियों को बहुत भारी नुकसान होगा। मरवाह ने कहा कि वह इस जगह पर रेडी मार्केट नहीं लगने देंगे। दूसरी ओर सिटी सेंटर मार्केट कमेटी के कुछ लोगों ने कहा कि जब से उन्हें मालूम चला है कि उनकी मार्केट के सामने रेडी मार्केट बनने जा रही है, तब से वे रेडी मार्केट को बंद करवाने के लिए कई तरह के प्रयास कर चुके हैं, लेकिन असफल रहे हैं। अब भी वे एक दो दिन तक अमृतसर के नगर निगम कमिश्नर से मिलेंगे और इस रेडी मार्केट को नहीं बनने देंगे और इसका विरोध करेंगे। पवनदीप सिंह अरोड़ा ਭਾਜੀ, ਅੱਗੇ ਅੱਗੇ ਵੀ ਐਸੋਸੀਏਸ਼ਨ ਵੱਲੋਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਕਮਿਸ਼ਨਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਮਿਲ ਕੇ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਬਾਰੇ ਪੁੱਛਿਆ ਸੀ ਕਿ ਸਾਡੇ ਅੱਗੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੀ ਇਹ ਫੁੱਟਪਾਥ 13 ਫੁੱਟ ਦਾ ਕਿਸ ਕਰਕੇ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹੋ। ਸਾਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਅਸੀਂ ਕਮਿਸ਼ਨਰ ਸਾਹਿਬ ਕੋਲ ਗਏ ਹਾਂ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਨਕਸ਼ਾ ਅੱਗੇ ਦਿਖਾਇਆ ਕਿ ਇਹ 13 ਫੁੱਟ ਦਾ ਫੁੱਟਪਾਥ ਬਣਾ ਕੇ ਅਸੀਂ ਅੱਗੇ ਇੱਥੇ ਰੇਹੜੀ ਮਾਰਕੀਟ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਰੇਹੜੀ ਮਾਰਕੀਟ ਬਣਾ ਕੇ ਬੜੀ ਸਾਫ਼ ਸੁਥਰਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਰਕੇ ਦਿਆਂਗੇ। ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਹੋਟਲਾਂ ਵੱਲੋਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਇੱਥੇ ਪਾਰਕਿੰਗ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਇੱਥੋਂ ਕਸਟਮਰ ਕ੍ਰੋਸ ਹੋ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਫੁੱਟਪਾਥ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਗੱਡੀਆਂ ਲਗਾ ਕੇ, ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਅਗਰ ਰੇਹੜੀ ਮਾਰਕੀਟ ਬਣ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਇੱਥੋਂ ਅੱਗੇ ਕ੍ਰੋਸਿੰਗ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਂਦੀ, ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕਸਟਮਰ ਆਏਗਾ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਕੋਵਿਡ ਕਰਕੇ ਅੱਗੇ ਹੀ ਸਾਰਾ ਟੂਰਿਜ਼ਮ ਇੰਡਸਟਰੀ ਖਤਮ ਹੈ, ਟੂਰਿਸਟ ਬਾਹਰੋਂ ਆ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ। ਅਤੇ ਅੱਜ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਪੋਸੀਬਿਲਟੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਸਾਡੇ ਜੋਗੀਆਂ ਦੇ ਕੰਮ ਦੀਆਂ ਅੱਗੇ ਖਤਮ ਹੋਈਆਂ ਪਈਆਂ। ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਅੱਗੇ ਰੇਡੀ ਮਾਰਕੀਟ ਬਣਾ ਦੋਗੇ ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਸਾਰੇ ਹੋਟਲਾਂ ਦੀਆਂ ਚਾਬੀਆਂ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫੜਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਹੀ ਰਨ ਕਰ ਲਓ, ਸਾਡਾ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰੋਫਿਟ ਟੈਕਸ ਕਾਹਦਾ ਦੇਣਾ, ਕੁਛ ਕੀ ਦੇਣਾ। ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਅੱਗੇ ਰੇਡੀ ਮਾਰਕੀਟ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਸਾਨੂੰ ਦਿੱਕਤ ਆ ਰਹੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ। ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਮਰਵਾਹ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਆ ਕੇ ਖੜੇ ਹੋ ਅਤੇ ਜੋ ਸਾਡੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਗਈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰੋਕੋ, ਆ ਗਏ ਜੋ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਰਹੀ। ਰਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਮਰਵਾਹ, ਮੈਂ ਸੀਨੀਅਰ ਵਾਈਸ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਹਾਂ ਪੰਜਾਬ ਵਪਾਰ ਅਤੇ ਇੰਡਸਟਰੀ ਦਾ, ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ। ਪਿਛਲੇ ਦਿਨੀ ਤੁਹਾਡੀ ਸਰਦਾਰ ਸੁਖਬੀਰ, ਤੁਹਾਡੇ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਸੁਪਰੀਮੋ ਸਰਦਾਰ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਜੀ ਨੇ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਵਪਾਰ ਅਤੇ ਇੰਡਸਟਰੀ ਦਾ ਇੱਕ ਵਿੰਗ ਜਿਹੜਾ ਬਣਾਇਆ, ਜਿਹਦੀ ਪਿਛਲੇ ਦਿਨ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੀਟਿੰਗ ਹੋਈ ਸੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ, ਐਨ ਕੇ ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਵਿਧਾਇਕ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਣਾਇਆ। ਔਰ ਸਾਡੇ ਇੱਥੋਂ ਜਿਹੜੇ ਸਰ ਬਿਕਰਮ ਸਿੰਘ ਮਜੀਠੀਆ ਜੀ ਨੇ ਉਹ ਇੱਥੇ ਨਿਯੁਕਤ ਕਰ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮਾਝਾ ਜੋਨ ਦੇ ਉੱਤੋਂ ਸਾਰਾ ਸੰਭਾਲ ਰਹੇ ਨੇ। ਤੋ ਸਾਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਵਪਾਰ ਜਿਹੜਾ ਲੋਕਡਾਊਨ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਜਾਂ ਹੋਰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਵਪਾਰੀਆਂ ਦੀਆਂ ਮੁਸ਼ਕਿਲਾਂ ਨੇ, ਸਾਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਓ ਔਰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪੰਜਾਬ ਦੀਆਂ ਮੰਡੀਆਂ ਨੇ ਜਾਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਦੇ ਵਪਾਰੀ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਵੱਖ ਵੱਖ ਐਸੋਸੀਏਸ਼ਨ ਨਾਲ ਮੀਟਿੰਗ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜੋ ਮੁਸ਼ਕਿਲਾਂ ਨੇ ਉਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਾਨੂੰ ਫੀਡਬੈਕ ਜਿਹੜੀ ਲਿਆ ਕੇ ਦਿਓ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸਪੋਰਟ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਕੀਤੀ ਜਾਏ। ਔਰ ਮੈਂ ਇਹ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਹਰ ਵਰਗ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਭਾਵੇਂ ਕਿਸਾਨ ਹੈ, ਭਾਵੇਂ ਵਪਾਰੀ ਹੈ, ਭਾਵੇਂ ਕੋਈ ਹੋਟਲ ਵਾਲਾ, ਹਰ ਵਰਗ ਜਿਹੜਾ ਸਰਕਾਰ ਤੋਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੈ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ। ਔਰ ਜੇ ਅੱਜ ਵੋਟਿੰਗ ਕਰਾ ਲਈ ਜਾਏ ਤਾਂ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਸਰਕਾਰ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਸਰਦਾਰ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਜੀ ਦੀ ਬਣੇਗੀ ਔਰ ਐਡੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਹੈ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ। ਉਹਦੇ 'ਚ ਮੈਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੁੱਦਾ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਲੋਕਡਾਊਨ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਜਿਹੜੀ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਇੰਡਸਟਰੀ ਨੂੰ ਭਾਰੀ ਜਿਹੜਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਇਆ, ਬਿਲਕੁਲ 6 ਮਹੀਨੇ ਤੋਂ ਇੰਡਸਟਰੀ ਹੋਟਲ ਇੰਡਸਟਰੀ ਬੰਦ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਟੂਰਿਜ਼ਮ ਦੀ ਹੱਬ ਹੈ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਔਰ ਸਾਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਟੂਰਿਜ਼ਮ ਆਉਂਦਾ ਸੀ। ਟੂਰਿਜ਼ਮ ਕਰਕੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਇਕਾਨਮੀ ਜਿਹੜੀ ਚੱਲਦੀ ਸੀ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਵੀ ਫਰਵਰੀ 2020 ਤੋਂ ਮੁਕੰਮਲ ਬੰਦ ਹੈ, ਲੱਖਾਂ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਨੌਕਰੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹੈ ਚਲੇ ਗਈਆਂ ਨੇ ਅਤੇ ਕਦੀ ਨਾ ਪੂਰਾ ਹੋਣ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਘਾਟਾ ਪੈ ਗਿਆ। ਔਰ ਦੂਸਰਾ ਜਿਹੜੀ ਕੋਈ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਕੋਈ ਟੈਕਸ ਦੀ ਕਿਸੇ ਦੀ ਚਾਹ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਮਾਫੀ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ ਲੋਕਡਾਊਨ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹੋਟਲ ਬੰਦ ਨੇ, ਬਿਜਲੀ ਬੰਦ ਹੈ ਜਾਂ ਸਾਰੇ ਟੈਕਸ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਵੀ ਸਾਰੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਦੁਬਾਰਾ ਫਿਕਸ ਚਾਰਜਸ ਬਿਜਲੀ ਦੇ ਜਾਂ ਹੋਰ ਜਿਹੜਾ ਕੰਜਰਵੇਸੀ ਟੈਕਸ ਹੈ, ਪ੍ਰੋਪਰਟੀ ਟੈਕਸ ਹੈ, ਸੀਵਰੇਜ ਦਾ, ਪਾਣੀ ਦਾ ਕੋਈ ਬਿੱਲ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮਾਫ਼ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਉਹ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਜੇ ਕਿਸੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਾਹਰ ਦਾ ਲਾਇਸੈਂਸ ਹੈ ਕਿਸੇ ਹੋਟਲ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹਦਾ ਸਾਲ ਦਾ ਲਾਇਸੈਂਸ ਲੈ ਲਿਆ, ਉਹਦੀ ਫੀਸ ਲੈ ਲਈ ਹੈ ਐਕਸਾਈਜ਼ ਦੀ, ਅੱਗੋਂ ਫਿਰ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲਾਇਸੈਂਸ ਦਾ ਰਿਨਿਊ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਜ਼ੋਰ ਜਿਹੜਾ ਪਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਤੋ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਹੋਟਲ ਇੰਡਸਟਰੀ ਨੂੰ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਵੱਡੇ ਰਿਜੋਰਟ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਦੇਖੋ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਰਿਜੋਰਟ ਨੇ ਜਿਸ 'ਚ 1000 ਬੰਦੇ, 2000 ਬੰਦੇ ਦੀ ਗੈਦਰਿੰਗ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਬੱਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਲੋਡ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਨੇ 50 ਸਵਾਰੀਆਂ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ 30 ਬੰਦੇ ਲੋਡ ਕੀਤੇ ਨੇ।
उधर सोशल डिस्टेंस रख के कोई प्रोग्राम बनाया जाए भी हर बंदा जिहड़ा है उत्थे हर किसे दा रुजगार चले, क्योंकि उहदे नाल फोटोग्राफर जिहड़े ने डीजे वाले जुड़े ने होर जिहड़े मतलब हलवाई होर कोई मतलब किन्नियां जिहड़ियां ने दुनिया जिहड़ियां जिहड़े बेरोजगार हो गए ने लखां लोग जिहड़े ने और उहदे साडे मुकाबले दे उत्ते जिहड़ा हिमाचल है, हिमाचल ने अपनी इंडस्ट्री नूं एक साल दी सारी रिलैक्सेशन दित्ती, हर चीज़ तो उन्होंने बिजली के बिल पानी के पुणी सारे माफ़ कर दिए ने। और दूसरा उन्होंने सब तो वड्डा किया कि होटल इंडस्ट्री को बूस्ट करने वास्ते हिमाचल ने एक लोन जिहड़ा उन्होंने दिता जिहदा 2 साल दे लई जिहड़ा ना व्याज वो 50% जिहड़ा माफ़ करता वेव करता और उन्होंने दिता। तो मैं चाहना कि बहुत भारी जिहड़ा होटल वाले नुकसान है इन्हां वास्ते ध्यान देना चाहिए और जिहड़ियां बेसिक इन्हां दे जे होटल दे विच बंद रहे ने इह जिहड़े बेसिक जिहड़ी इन्हां दे पा रहे हो माफ़ किए जाने चाहिए चार्जेस जिहड़े समर्थन दिता। और अज जिहड़ा होटल दे जिहड़े कुछ वाल सिटी दे होटल ने उन्होंने सानू लिख के दिता और दूसरे बन्ने जिहड़े पंजाब दे होटल ने उन्होंने भी सानू लिख के दिता है सानू ठीक है जिहड़ियां अपनी डिमांड ने। और दूसरा सब तो वड्डा जिहड़ा मसला सेल टैक्स का, सेल टैक्स तो व्यापारी इन्ना तंग परेशान है पहले तो 6-6 महीने काम ही बंद ने लोगों के ठीक है, उत्तों जिहड़ा साडा वैट ते GST दे रिफंड ने वो साडे अपने पैसे ने वो जिहड़े वापस नहीं किए जा रहे, 309 करोड़ रुपया जिहड़ा बकाया है सरकार वल ठीक है, व्यापारी परेशान है। और दूसरा इन्होंने की किया कि 6 महीने तो कम ठापे और सेल टैक्स विभाग वालों रेवन्यू इकट्ठा करने के मारे उन्होंने सर्वे किए जा रहे हैं ठीक है, उन्होंने नजायज चैकिंग के नाँ से परेशान जिहड़ा किया जा रहा है, ये बिल्कुल अकाली दल जिहड़ा ये गल सहन नहीं करेगा। अगों जिहड़ा उद्योगपतियों की भारी मंग है कि जिहड़े फिक्स चार्जेस सी बिजली दे, क्योंकि 6 महीने इंडस्ट्री बंद रही है, 6 महीने दुकान बंद रही है, 3 महीने होटल बंद रहा तो फिक्स चार्जर कहदे ठीक है, उन्होंने फिक्स चार्जेस बिजली के लाते ने हाँ जी, जिहड़े तुसीं वेखो भी 20 रुपये पर यूनिट पै रहा, कोई किसी नूं 18 रुपये यूनिट पै रहा, किसी नूं 14, सारे टैक्स इकट्ठे करके उन्होंने लाते ने, कोई गऊ टैक्स लाता, कोई दूजा टैक्स ला के उहदे विच मतलब उहनां दे जिहड़े ने फिक्स चार्जेस माफ़ किए जाने चाहिए। पहले कैप्टन साहब ने कहा सी 2 महीनों लई मैं तुहानूं स्किप करदा ते फिर हुण दुबारा ऑर्डर नवें कर दित्ते, उहदे 2 महीने माफ़ किए सी, फिर 6 महीने दी किस्तां दे विच उहनां ने ये लाते ने, बड़ी माड़ी गल कीती है ठीक है। जे लॉकडाउन दे विच एक सब तो वड्डी होर गल हुई है बैंकों का जिहड़ा वो सेंटर ना मुद्दा, बैंकों ने एक करजे की जिहड़ी है व्याज माफ़ी दी सी कि 6 महीने का जिहड़ा है वह करजा तुहाडा अगली किस्त जिहड़ी है ले ली जाएगी, पर उन्होंने व्याज नहीं माफ़ किया, उहदी किस्त अगे करती स्किप कर दी भी लास्ट तुहाडे कोल लैणगे, तो व्याज नहीं माफ़ किया, वो जिहड़ा व्याज लास्ट जाके जो लैणगे तो वो व्याज ते व्याज व्याज ते व्याज मारेगा, तो व्यापारी होर परेशान हो गया ठीक है। जे उन्होंने काम ही नहीं किया जो उन्होंने काम ही नहीं चलिया, जो सानू लोन देंगे ने वो दे साडी किन्नी आमदन है, तो जे आमदनी नहीं होएगी तो कितों देगा। उन्होंने साडी डिमांड है भी 6 महीने का व्याज जिहड़ा जिन्हें भी लोन लिया व्यापारी ने जां इंडस्ट्रीस ने उहदा माफ़ किया जाए। सब तो एक वड्डा मसला जिहड़ा मुलाजमान का, ये 6वां पे कमीशन कि 7वां मुलाजम जिहड़ा बड़ा परेशान है, 6वां पे कमीशन जिहड़ा वो हर साल जो कमीशन जिहड़ा पे कमीशन हुंदा और 6वां पे कमीशन जारी जिहड़ा वो पंजाब सरकार ने जिहड़ा 2017 तो पे कमीशन लागू हो चुका ठीक है। कांग्रेस ने अपने बजट में 4000 करोड़ रुपया रखा सीगा भी पे कमीशन मुलाजमान में पैसे देने ने ठीक है, पहले उन्होंने वादा किया 30 जून तक देंगे ठीक है, फिर हुण लै गए दिसंबर तक, पर ये कोई मतलब सानू ये मुलाजमान नूं कोई यकीन नहीं है भी 4000 करोड़ रुपया जिहड़ा कितें होर ही खर्च कर लिया जिहड़ा साडे वास्ते रखा सीगा, उहदे साडे मुकाबले ते हरियाणे ने पिछले साल लागू करता मुलाजमान और बहुत वड्डी मुलाजमान दे रोस पाया जा रहा। एक साडी इत्थे पोल्ट्री फार्म इंडस्ट्री है, पोल्ट्री फार्म इंडस्ट्री दा विच बहुत वड्डा नुकसान होया, 500 करोड़ रुपये का नुकसान इन्हां दिनों दे विच होया, वो कदी जिहड़ा स्वाइन फ्लू दे नाते कदी करोना दे नाते लोग वहम करते हैं तो बिल्कुल जिहड़ा वो उन्हां दा काम बंद हो गया, 30-40% उन्हां दा काम रह गया। और उन्हां दी ये डिमांड है कि 2 साल के लिए बिना व्याज कर्जा दिता जाए, 1 साल लिए फीड दवाइया वैक्सीन तो GST माफ़ किया जाए, तो बिजली के बिलों के 50% जी कटौती की जाए। उस तो अलावा साढ़े को एक सब तो वड्डा मसला आया जिहड़ा गरीब आदमी है स्कूल बसा का, स्कूल जिहड़ियां वैना ने स्कूल जिहड़ियां बसा ने वो वेखो 6 महीने तो स्कूल बंद ने, वो बेचारे बंदे बेरोजगार हो गए ने, ड्राइवर उन्होंने अटेंडेंस उन्होंने नाल जिहड़े होर बंदे सीगे उन्होंने सारा कामकार जिहड़ा ठप हो गया। और दूसरे बन्ने उन्होंने को टैक्स जिहड़े ने जो ट्रांसपोर्ट टैक्स 3 महीनों बाद वो लिया जा रहा, इंश्योरेंस ली जा रही है, उन्होंने गड्डिया के टायर जिहड़े ने गल गए ने थले रखे, उन्होंने ये डिमांड है भी सानू यार जिहड़ा कि उन्हें प्राइवेट सानू कोई ना कोई स्टैफन दिता जाए, सानू कोई ना कोई रियायत दी जाए, क्योंकि असीं सारे बेरोजगार हो गए बंदे।
और जिहड़ियां उह कहिंदे ने साडी जिहड़ी स्कूल गड्डियां दी म्याद है क्योंकि जिहड़ी आम गड्डी चलती है ना जी वह कहिंदे 15 साल बाद कंडम हो गई वो कहिंदे साडी गड्डी चलती है उन्होंने चलती है 365 दिन साडी चलती 225 दिन तो साडियां गड्डियां दा जिहड़ा इह वधाया जाए म्याद जिहड़ी होर वधाई जाए ठीक है ना बीमे साडे माफ़ किए जाण और स्कूल जिहड़ा लोन जिहड़ा सस्ता लोन जिहड़ा दित्ता जाए। एक जिहड़ा सब तो वड्डा जिहड़ा करोना दा महासंकट चलता पिया इहदे विच रैड क्रॉस तो सरकार ने पैसे साडे लोगों को इकट्ठे किए थे रैड क्रॉस के नाँ से 67 करोड़ रुपया इकट्ठा किया करोना की महामारी चलती सारे पैसे दो किसी कोई ना दे किसी ने कोई ना दे 67 करोड़ इकट्ठा किया सरकार को चाहिए सगा कि जिहड़ियां जिहड़े टैस्ट ने टैस्टिंग लैबां जिहड़ियां खोल दे लख लख 2-2 लख ला के 4-4 लख ला के 2-2 लख टैस्ट होंगे उन्होंने कोई रुपया नहीं खर्च किया सिर्फ 2 करोड़ 8 लख रुपया खर्च किया 4 महीने के 67 करोड़ रुपया सरकार के कोल पिया वह चाहिए भी लोगों के टैस्टों वास्ते लोगों के इलाज वास्ते जो सरकार को खर्चने चाहिए और लग के ढक के बैठी हुई है। सब तो वड्डी गल है भाटिया जी लॉ एंड आर्डर बहुत रोज़ दिहाड़ी साडे कोल इन्ना डाटा है भी आ 6 महीनों के जिन्ना व्यापारी लुटिया कि स्नैचिंग हो गई ने कि गोली मार दी है कि कुछ करता लुटा खोहाइया गवाह के केस कतलों के केस चोरियों के बहुत वाधा आया सरकार जी बिल्कुल फेल हो चुकी है बिल्कुल अफसर जोड़े ने मिनिस्टर जोड़े ने घर बैठे ने और लोग जोड़े ने परेशान हो रहे हैं ये साडा सारे जिहड़े ने होर भी असीं लोगों अज इन्हां दे कोल आए हैं होटल इंडस्ट्री के इन्हां दे बाहर जिहड़ा बस स्टैंड के बाहर बिल्कुल जिहड़े होटल ने सारे जिहनूं कहिंदे ने सिटी सेंटर उहदे बाहर भी हुण जिहड़ा 30 फुट का फुटपाथ बना के रेहड़ी स्टैंड बना लगे और ये लोग सारे इकट्ठे हुए ने सारे लोग इकट्ठे हुए ने और इन्होंने सानूं इत्थे बुलाया बिल्कुल जिहड़ा नजायज़ है क्योंकि जे सरकार किसी नूं नजायज़ अपनी दुकान नहीं बनाने दी मकान नहीं बनाने नक्शे तो बगैर तो इन्हां दे अगे होटलों के जिहड़े रेहड़ी स्टैंड बना देणगे तो बहुत इन्हां नूं परेशानी होगी पहले ही बस स्टैंड ट्रैफिक की बड़ी वड्डी समस्या तो मैं जिहड़ा तुहाडे माध्यम राही ये अपील करना चाहना कि जिहड़ियां सारियां समस्यावां ने ना ये हल सरकार तो बिल्कुल नहीं कर सकती और लोग जिहड़े ने श्रोमणी अकाली दल की सरकार नूं बादल की सरकार नूं याद करते हैं जिन्हां ने किड्डी डिवेलपमेंट अमृतसर दे विच तुसीं कीती है देखो किला गोबिंदगढ़ बनाया उस तो बाद अपना राम तीर्थ के उत्ते कितना करोड़ों रुपए खर्च किए ने जिहड़ी अपना स्ट्रीट बनाई है दरबार साहब वाली हाँ जी हैरीटेज स्ट्रीट बनाई है दुर्गानी मंदिर का कितना खर्च वो मतलब यही इस करके किया भी 2-4 दिन व्यापारी इतने आ के रुके क्योंकि जो यात्रु आता दरबार साहब दुर्गानी मंदिर हो के बार्डर तो हो के वापस वैष्णो देवी चला जाता और उस करके 2-2 3-3 दिन लोग रुकने लग पे ने और इन्होंने बिल्कुल एक तो इट का इट भी नहीं लाई तो लोग जोड़े ने परेशान ने तो मैं अज जी इलैक्शन जी 2020 की है सानू पार्टी वालों दता ने कि सारे लोगों को मिले जाए ये जी गल सरकार जी कन्न खोले जाए मसले हैं इन्होंने सारे मसलों बारे ये जाके सानू सरदार सुखबीर सिंह बादल साडी ड्यूटी लाई सी मंगलवार साडी फिर मीटिंग है चंडीगढ़ के व्यापारी सारे पंजाब के व्यापारियों की उसके विच मसले जिहड़े ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में जवाब भी उठाए नहीं देखो प्रोटेस्ट नहीं करांगे असीं बिल्कुल काम ही नहीं होण देंगे जी नजायज़ काम जिहड़ा गलत काम है गलत काम किदां बर्दाश्त करांगे असीं तो शहर में सुधारना शहर में साफ सुथरा रखना है आपां इह थोड़ा भी जिहदे कि मन च राती सुत्ते पे ख्याल आ गया मेयर साहब दे जां कमिश्नर दे विच रेहड़ी स्टैंड बना दिओ तो बन जाएगा इन्हां दी कंसेंट लैणी जरूरी है वो कि अगे पिछे होर जाके एडजस्ट करना चाहिए हर एक बंदे नूं इह भी उन्हां दे किराएदार ने नागरिक ने शहर दे इन्हां नूं सानूं इन्हां दी कंसेंट नाल चलना चाहिए।